ये तैयार पड़ा हुआ है जी कॉपर में, ठीक हो गए। ये चेक कर सकते हैं, इसी तरह का ये मशीन में वाइंड हुआ है, ठीक हो गया जी। और ये अभी पंखा अभी मशीन पे वाइंड हो रहा है, जो हम आपको चेक करा रहे हैं, ठीक हो गया जी। आपको चेक कराते हैं। ये आपने वाले ठीक हो गया जी, अंदर वाले पार्ट सिर्फ डले में, और ये बाहर आप चेक कर सकते हैं फुल तैयार हो गया, ठीक हो गया जी। अभी आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से इतनी खूबसूरती से ये पेडेस्टल फैन जो है वो रेडी हो चुका है, ठीक हो गया जी। ये आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से। तो जिस भाई को भी वाइंडिंग करवानी हो, ठीक है, वो इंडिया इलेक्ट्रिक वाले से रब्ता कर सकता है, ठीक हो गया जी। इनकी मेन जो ब्रांच है वो डोडाल सिटी में, डोडाल में चकवाल, ठीक हो गया जी। मेन सिटी है उनका चकवाल, और इनकी जो शॉप है वो डोडाल में, ठीक हो गया जी। और नज़र बिल्कुल खान स्वीप वाले, और सामने इनके हैं जी शीरी महल वाले, ठीक हो गया जी। और ये आप चेक कर सकते हैं इनके पास मशीन है जिस पे ये पेडेस्टल फैन वाइंड कर रहे हैं, ठीक हो गया जी। इसके बाद इनके पास हर किस्म की चीज़ रिपेयर होने आती है, ठीक हो गया जी। पेडेस्टल फैन हो गया और सीलिंग फ़ैन हो गया, ठीक है जी। ये बल्कि मैं पेडेस्टल पेडेस्टल बोल रहा था, ये तो सीलिंग फ़ैन है। तो सॉरी, ज़रा मिस्टेक हो गई मुझसे ही, लेकिन आप लोग ज़रा मेंटेन कर लीजिएगा, ठीक हो गया जी। तो ये आप चेक कर सकते हैं कि ये भाई रिपेयर कर रहे हैं, ठीक हो गया जी। और ये आप देख सकते हैं।
ते ना म्हणजे